हर महीने पेड़ काटने के 60,000 मिलते हैं ना। फिर मैंने अपनी एक किडनी भी बेच दी, उससे 12 लाख मिले। दाईं आंख के मिले 3 लाख। मैंने तो अपना एक अखरोट भी बेच दिया। कितने मिले थे उसके? शायद 1 लाख भी नहीं मिले। और इस सब के बाद भी मुझ पर करीब 3,80,00,000 करोड़ येन का कर्जा है।